I hope you all are doing well. We already have interacted in one of the some topics, right? So in today's class, we are discussing regarding one of the important topic, Personal Data Protection Bill, right? So this is the some of the topic which plays a very important role in today's scenario. And the way of understanding of the topic plays a very important role. So just revise carefully all the topic. In case of any doubt, just message us so that you can get the points on that, right? So we start with the Personal Data Protection Bill. So initially we don't have that particular automated systems are there. So starting with different provisions, log ek dusre par dependent hue, fir power process start hoti hai, imperialism start hota hai, ye sab hota chala gaya. But aaj ke date mein aap dekho to data plays a very important role in today's society, understanding of information and exchanging of information. So in that context we have Personal Data Protection Bill 2019. Isse pehle ek draft aaya tha 2018 mein, that was, so 2019 introduced in Lok Sabha and now referred to the Joint Select Committee. So global negotiation for the worldwide alag alag forums mein, they have revolved around the different types of debate, different types of forums ke andar, they are very much concerned regarding the transfer and security of data ke transfer aur security ko lekar. In this context, the Personal Data Protection Bill is very important one, first attempt to domestically legislate on the issue of the data protection, right? So we have the main point, main objective is the concept of data protection here. The bill derives its inspiration from a previous draft 2018 data protection draft prepared by a committee headed by B.N. Srikrishna, right, one of the judge of Supreme Court. However, the present bill differs from what was commended by the Justice B.N. Srikrishna committee. So in the present context and the former one, there is a difference in the bill on that. There are certain points, there are certain transfer of data. We will discuss in detail regarding this one, right? So there are certain terms which are related to this one. First, we will discuss one by one. सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज है इसके अंदर डाटा, बेसिक इंफॉर्मेशन. वी हैव द इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, तो स्टार्ट होता है वो बेसिक पार्ट, दैट इज कॉल्ड डाटा इज देयर. सो डाटा इज एनी कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन का कोई भी मीनिंगफुल कलेक्शन, दैट इज स्टोर्ड इन सच ए वे दैट कंप्यूटर्स कैन इजली रीड देम. कंप्यूटर्स उसे आइडेंटिफाई करे, रीड कर सकता है, कोड कर सकता है उसे डिफरेंट वे में. तो द कलेक्शन ऑफ द इंफॉर्मेशन और कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड इन ए पर्टिकुलर लैंग्वेज, वी ऑल आर अवेयर ऑन दैट. सो डाटा इज जस्ट लाइक ए, यू कैन से कलेक्शन ऑफ द इंफॉर्मेशन आर देयर, मशीन बेस्ड लैंग्वेजेज एंड लॉट्स ऑफ स्टफ वी हैव स्टडीड. सो डाटा इज एनी कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन दैट इज स्टोर्ड इन सच ए वे दैट कंप्यूटर कैन इजली रीड देम. द फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट इंपॉर्टेंट इंट्रोडक्टरी रिमार्क रिलेटेड टू दिस टॉपिक. सेकेंड पॉइंट, जब डाटा आने के बाद क्या होगा, सेकेंड स्टेप दैट इज कॉल्ड डाटा प्रोसेसिंग. अब इस डाटा को प्रोसेस किया जाता है, द एनालिसिस ऑफ द डाटा, दैट इज कॉल्ड बेसिकली डाटा प्रोसेसिंग. एनालिसिस ऑफ डाटा इज देयर टू कलेक्ट पैटर्न, द इंफॉर्मेशन आर देयर, टर्निंग रॉ डाटा इन टू द यूजफुल इंफॉर्मेशन. वी हैव टू प्रोसेस द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द डाटा. जैसे आप अपना डिफरेंट डाटा आप शेयर करते हो किसी सोशल मीडिया कंपनीज में या कहीं भी, तो सोशल मीडिया कंपनी जो है आपके बारे में सारा इंफॉर्मेशन गैदर करता है और उसे प्रोसेस करता है आपके इंटरेस्ट के ऊपर, दैट इज कॉल्ड डाटा प्रोसेसिंग. द एनालिसिस ऑफ डाटा टू कलेक्ट पैटर्न, द वे योर लाइक्स, योर डिसलाइक, योर ग्रुप्स, एवरीथिंग इज देयर, और उस पर्टिकुलर रॉ डाटा को एक यूजफुल इंफॉर्मेशन में रिवील करता है, उसको ट्रांसफॉर्म करता है, दैट इज कॉल्ड डाटा प्रोसेसिंग. और जो ये करता है, दे आर कॉल्ड डाटा प्रोसेसर्स.
After that, data principal. So principal means the individual, जिसके जैसे हम और आपके तरह ऐसे लोग जो डाटा शेयर करते हैं, उस डाटा इज बीइंग कलेक्टेड एंड प्रोसेस्ड. इसके डाटा को पहले हम लोग कलेक्ट करते हैं, इंफॉर्मेशन वे, डाटा कलेक्शन, डाटा सैंपलिंग. तो वी आर कलेक्टिंग द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द इंडिविजुअल, सैंपल साइज लेते हैं हम लोग, एंड वी कैन गेट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम डिफरेंट पार्ट, और फिर उसे हम लोग सेटिस्फैक्ट्री स्टैटिस्टिकल टूल्स के थ्रू वी आर प्रोसेसिंग इट. सो डाटा प्रिंसिपल, द इंडिविजुअल इज रिक्वायर्ड. डाटा प्रिंसिपल अगर इस वर्ड में आया तो इसका मतलब ये हुआ कि जो इंडिविजुअल डाटा को शेयर करता है सोशल मीडिया कंपनी से, द इंडिविजुअल हुज डाटा. नेक्स्ट इज द डाटा फिड्यूसरी, द एंटिटी, द कंपनी दैट कलेक्ट्स एंड प्रोसेस डाटा प्रिंसिपल डाटा. जैसे सोशल मीडिया कंपनी हुआ, वी आर गिविंग आवर इंफॉर्मेशन गूगल, फेसबुक और डिफरेंट अदर सोशल मीडिया कंपनीज आर देयर. जो कंपनी है जो डाटा को कलेक्ट करती है, डाटा को प्रोसेस करती है किसी इंडिविजुअल से, सो दैट इज कॉल्ड डाटा फिड्यूसरी. ठीक है, तो वो आपके इंफॉर्मेशन को फिल्टर आउट करती है, प्रोसेस करती है. सपोज करो कि अगर आपने गूगल में किसी एक खास इंफॉर्मेशन को सर्च किया, तो सर्च किया मतलब दे अंडरस्टैंड योर पैटर्न, तो उससे रिलेटेड डाटा को प्रोसेस करते हैं वो, और फिर आपके गूगल रिलेटेड जितने भी कंसर्न्स हैं उसके अंदर दे विल गिव यू द इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू दैट. दैट इज कॉल्ड डाटा फिड्यूसरी. आफ्टर दैट डाटा प्रोसेसर, द एंटिटी दैट ए फिड्यूसरी माइट गिव द डाटा फॉर प्रोसेसिंग. अभी फ्यूडिशरी क्या करता है, डाटा को प्रोसेस करने के लिए थर्ड पार्टी के पास डाटा को सेंड करता है. थर्ड पार्टी एसोसिएटेड विद दैट डाटा फ्यूडिशरी. जैसे आपने गूगल के पास डाटा दिया, गूगल ने किसी और के पास, किसी और यूनिट में डाटा को प्रोसेस करने के लिए वो सेंड करता है. राइट, सो द एंटिटी दैट ए फ्यूडिशरी माइट गिव द डाटा फॉर प्रोसेसिंग, दैट इज थर्ड पार्टी एंटिटी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एसोसिएटेड विद दैट कंपनी. इसका काम क्या है, डाटा को सेग्रीगेट करना. टेक एन एग्जांपल, आप किसी कंपनी में फ्रेशली रिक्रूट हुए, होने के बाद जो भी आपने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया, तो वो इंफॉर्मेशन आपके बैकग्राउंड चेक्स के लिए या आपके अदर इंफॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करने के लिए वो थर्ड पार्टी चेक के अंदर जाता है. सो दैट इज कॉल्ड डाटा प्रोसेसर. द फिजिकल एट्रीब्यूट्स ऑफ डाटा, जहां पर डाटा को स्टोर किया जाता है, जो सेंड किया जाता है, और इसे एक इन्फॉर्मेशन फ्लो के रूप में बनाया जाता है, फ्लो चार्टिंग के रूप में. क्या क्या होता है इसमें, फर्स्ट थिंग इज डाटा इज स्टोर्ड. सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज, द डाटा इज स्टोर्ड इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्वर्स, नेटवर्क्स के नेटवर्क पॉइंट्स, और फिर इसे सेंड कहां किया जाए, टर्न इनटू समथिंग यूजफुल, एंड ऑल द इंफॉर्मेशन आर रेफर्ड एज डाटा फ्लोज आर देयर. तो इसमें कुछ टर्म्स है जो इंपॉर्टेंट है, जो आपस में रिलेटेड भी है. फर्स्ट थिंग that we have to provide the information referred as data. Informations है जो data के रूप में point out है. Second thing is data processing. आपके इस data का analytical view में analysis होती है. To collect the pattern, turning raw data into the useful informations. After that, data principal, the individual concerned, जो data provide करता है. Data fiduciary, जो data को collect करता है और उसे process करता है. प्रिंसिपल के डाटा को, राइट, वी हैव शेयर द एग्जांपल, राइट. एंड आफ्टर दैट डाटा प्रोसेसर, एक थर्ड पार्टी एंटिटी फ्यूडिशरी आपके डाटा को एक थर्ड पार्टी के पास सेल करता है. वी हैव द न्यूज रिगार्डिंग, वी कैन से लॉट्स ऑफ द फ्यूडिशरी जॉब आर देयर, राइट. सो दे आर सर्टेन टर्म्स रिलेटेड टू दैट. अब डाटा का सेग्रीगेशन, फर्स्ट थिंग इज द पर्सनल डाटा. कुछ डाटा होते हैं जो आपके आपसे रिलेटेड हो, दे आर वेरी पर्सनल टू द पर्सन. इट इज डाटा विच पर्टेन्स टू सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स. कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इसके अंदर, ट्रेट्स और एट्रीब्यूट्स ऑफ आइडेंटिटी, जो आपकी आइडेंटिटी के बारे में बताता है, विच कैन बी यूज टू आइडेंटिफाई एन इंडिविजुअल. जैसे आपका नेम, आपके मोबाइल नंबर्स, आपका एड्रेस, राइट. दीज आर सर्टेन थिंग रेफर्ड एज ए पर्सनल डाटा, जो हम प्रोवाइड करके एक इंडिविजुअल की आइडेंटिटी इससे एस्टैब्लिश होती है. द डाटा रिलेटेड टू ऑल दिस आर रेफर्ड एज पर्सनल डाटा. इट ओनली कंटेन्स द आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, दैट्स व्हाई द डॉक्यूमेंट विच फेवर्स दैट आर कॉल्ड आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स. एट्रीब्यूट्स ऑफ आइडेंटिटी विच कैन बी यूज टू आइडेंटिफाई एन इंडिविजुअल.
तो फर्स्ट थिंग इज द पर्सनल डाटा कैटेगराइजेशन। सेकेंड केस में आता है सेंसिटिव पर्सनल डाटा, सेंसिटिव पर्सनल डाटा आर देयर। सो एज पर द बिल डाटा रिलेटेड टू द फाइनेंसेस, हेल्थ, ऑफिशियल आइडेंटिफायर्स लाइक योर वर्क प्लेसेज आर देयर, सेक्सुअल ओरिएंटेशन, बायोमेट्रिक, जेनेटिक्स, ट्रांसजेंडर स्टेटस, राइट, कास्ट, रिलीजियस और पॉलिटिकल बिलीफ और एफिलिएशंस, दिस डाटा कैन ओनली बी सेंट अब्रॉड विथ ऑथोरिटी अप्रूवल। दीज आर सर्टेन सेंसिटिव इंफॉर्मेशन ए पर्सन कैन रिवील। तो डाटा रिलेटेड टू पर्टिकुलरली द फाइनेंशियल रिलेटेड, बैंक इंफॉर्मेशन, बैंक डिटेल्स, वट एवर, द हेल्थ के बारे में आपसे इंफॉर्मेशन लेते हैं वो लोग, दे आर आस्किंग यू द नंबर ऑफ क्वेश्चन टू आइडेंटिफाई योर पैटर्न ऑफ कंसर्न्स, एंड दिस डाटा कैन ओनली बी सेंट अब्रॉड विद द ऑथोरिटी अप्रूवल, आपके ऑथोरिटी से इसे सेंड किया जाता है। थर्ड पॉइंट इज कॉल्ड क्रिटिकल पर्सनल डाटा, एनीथिंग दैट द गवर्नमेंट एट एनी टाइम कैन डीम क्रिटिकल। गवर्नमेंट किसी भी टाइम में उसे क्रिटिकल मानती है, जैसे मिलिट्री और नेशनल सिक्योरिटी डाटा, इसे प्रोसेस करने का राइट गवर्नमेंट के पास, दे आर कॉल्ड क्रिटिकल डाटा। सो डाटा कैन बी क्लासिफाइड इनटू थ्री पार्ट, एक केस में पर्सनल डाटा जो एक पर्सनल आपको पर्सन को आइडेंटिफाई करती है, दोज इंफॉर्मेशन, दोज सेट ऑफ इंफॉर्मेशन विच आर रिक्वायर्ड टू आइडेंटिफाई ए पर्सन रेफर्ड एज पर्सनल डाटा। पर्सनल डाटा से कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन जो पर्सन की लिविंग स्टैंडर्ड को आइडेंटिफाई करती है, दैट्स अ सेंसिटिव पर्सनल डाटा, और जो गवर्नमेंट की इंटरवेंशन बेस्ड डाटा होती है रेफर्ड एज क्रिटिकल पर्सनल डाटा। तो इस पर्टिकुलर बिल में सबसे पहले कुछ वर्ड्स, कुछ टेक्निकल जार्गन्स को आइडेंटिफाई किया गया पहले। नेक्स्ट पार्ट, राइट टू डाटा पोर्टेबिलिटी, डाटा को हम लोग पोर्ट कर सकते हैं इंफॉर्मेशन में। द राइट टू रिसीव द डाटा फ्रॉम द फिड्यूसरी इन ए मशीन रीडेबल फॉर्मेट, दैट इज कॉल्ड डाटा पोर्टेबिलिटी। आपके एक डाटा को, वो एक पर्टिकुलर पॉइंट को, उसको हम लोग मशीन रीडेबल फॉर्मेट में चेंज करके, आपने जो इंफॉर्मेशन जिस लैंग्वेज में प्रोवाइड किया और मशीन बेस्ड लैंग्वेज होगा, इट कैन बी जस्ट यू कैन से सेटल इन दैट पर्टिकुलर पार्ट। तो ये राइट टू रिसीव दैट पार्ट, दैट इज कॉल्ड राइट टू डाटा पोर्टेबिलिटी। तो डाटा कैन बी पोर्टेबल एंड दैट कैन बी फीडेड इन द सिस्टम और कंप्यूटर्स। राइट टू बी फॉरगॉटन, ज्यादा न्यूज में था, आर्टिकल्स में था ये। द राइट टू रेस्ट्रिक्ट कंटिन्यूइंग डिस्क्लोजर ऑफ पर्सनल डाटा, आपके पर्सनल डाटा को कंटिन्यू डिस्क्लोज करना, इसको रेस्ट्रिक्ट करने का जो प्रोसेस है, द राइट टू रेस्ट्रिक्ट कंटिन्यूइंग डिस्क्लोजर ऑफ पर्सनल डाटा आर देयर, दैट इज कॉल्ड राइट टू बी फॉरगॉटन। नेक्स्ट थिंग, वी हैव द ऑथोरिटी फॉर दैट पर्टिकुलर बिल के थ्रू, दैट ऑथोरिटी इज रेफर्ड एज डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी। ए गवर्नमेंट ऑथोरिटी टास्क्ड विथ प्रोटेक्टिंग इंडिविजुअल एंड एग्जीक्यूटिंग दिस एक्ट थ्रू कोर्ट्स ऑफ प्रैक्टिस, इंक्वायरीज, ऑडिट्स एंड मोर, चेक्स एंड कंट्रोल्स आर देयर। वी हैव द ऑथोरिटी रेफर्ड एज डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी, राइट, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंक्वायरीज, ऑडिट्स वगैरह करते हैं वो, चेक्स एंड कंट्रोल्स होता है, दे विल आइडेंटिफाई द एनी टाइप्स ऑफ कंसर्न रिगार्डिंग दैट वन। सो डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी, और इसे और हर कंपनी के पास इसके लिए वी हैव डाटा प्रोटेक्शन ऑफिसर, ताकि डाटा इज अ वेरी सेंसिटिव वर्ड, और आज के डेट में क्या होता है, जिसके पास डाटा पूल ज्यादा हुआ तो सारी ट्रेडिंग, सारा पार्ट, द वे ऑफ यू कैन से स्लेवरी ऑफ ए कंट्री, एक कंट्री दूसरे कंट्री पे रोल करता है बिकॉज ऑफ द डाटा एक्सचेंजेज आर देयर, सो द वेरी सेंसिटिव पार्ट इन टुडेज वर्ल्ड। इसलिए हर कंपनी क्या करती है, अपने डाटा को सिक्योर करने के लिए वे आर डाटा प्रोटेक्शन ऑफिसर हु विल लाइजन विद द डीपीए, जो रिलेट करता है डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी से, फॉर ऑडिटिंग, ग्रीवेंस रिट्रेशल, रिकॉर्डिंग, मेंटेनेंस और इससे रिलेटेड जितने भी एक्टिविटीज होंगे। सो डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी इज ए गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन, एवरी एंटिटी, कंपनी और द रिलेटेड एंटिटीज, they have to recruit a data protection officer, जो डाटा को डीपीए के साथ, डाटा प्रोटेक्शन ऑथोरिटी के साथ मिलकर वो लोग डाटा को ऑडिट वगैरह करते हैं। Moving further,
और फिर वे आर एडजुडिकेटिंग ऑफिसर्स। डीपीए के अंदर, प्रोटेक्शन अथॉरिटी के अंदर, देर आर सर्टेन ऑफिसर्स विद द पावर टू कॉल पीपल फॉरवर्ड टू इंक्वायरी इन टू फिड्यूसरीज। फिड्यूसरीज में वो इंक्वायरी करते रिगार्डिंग योर डाटा, एसेस कॉम्प्लायंसेज एंड डिटरमिन पेनल्टीज ऑन द फिड्यूसरी और कंपेंसेशन टू द प्रिंसिपल। पर्टिकुलर इंडिविजुअल को जो कंपेंसेशन, राइट, पेनल्टीज वगैरह, इन सबके लिए वी हैव द ऑफिसर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। एडजुडिकेशन डिसीजन कैन बी अपील इन द एपिलेट एपिलेट ट्राइब्यूनल, स्पेशलाइज्ड कोर्ट फॉर दैट। सो वी हैव एपिलेट ट्राइब्यूनल्स आर देयर, एंड अपील फ्रॉम द ट्राइब्यूनल विल गो टू द सुप्रीम कोर्ट। दैट द बेसिकली फ्लो चार्ट फॉर दिस ऑफिसर्स। पहले वो डीपीए में आएगा, डीपीए प्रोसेस करेगा, वी हैव डिफरेंट ऑफिसर्स आर देयर, वो लोगों को कॉल करके दे विल आइडेंटिफाई द वे द लूप होल्स द प्रॉब्लम्स आर देयर, कॉम्प्लेंस क्या है, इश्यूज क्या है उसके अंदर, दे वॉन्ट टू सॉल्व दैट इश्यू, एंड आफ्टर दैट दैट कैन बी जो भी डिसीजन उनका होगा दैट कैन बी अपील टू द एपिलेट ट्राइब्यूनल्स रिलेटेड टू दैट, एंड देन आफ्टर दिस एपिलेट ट्राइब्यूनल इट विल गो टू द सुप्रीम कोर्ट। दैट द बेसिकली फ्लो of any types of concern. So these are certain terms related with this one. Now we are discussing regarding the key point of this particular bill. In previous few slide, we have discussed regarding the certain term related to that. You can say stakeholder of this bill. आगे पढ़ेंगे तो we can understand about that. ये particular data principle क्या हुआ, data fiduciaries क्या हुआ, and how they are interrelated with each other. So first point, the bill seeks to provide for the protection of personal data of individual. Bill ka main objective kya hai? To protection of personal data of individual. Individual ke personal data ko ye provide karti hai. They provide the personal data. The bill governs the processing of personal data. Processing of personal data kaise karegi? To government karega iske andar. Jo company India mein incorporate hai wo, और फॉरेन कंपनी डीलिंग विद पर्सनल डाटा ऑफ इंडिविजुअल्स, जो फॉरेन कंपनीज होंगे जो पर्सनल डाटा ऑफ इंडिविजुअल्स को से रिलेटेड होंगे, लाइक यू अप्लाई ए वीजा अब्रॉड और उसके अंदर जो आपका डाटा फर्निश करते हो आप, उसके लिए डाटा अथॉरिटी विल बी देयर। सो देयर आर द थ्री प्रोसेस फॉर दैट वन। वन द गवर्नमेंट बेस्ड प्रोसेस, द कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया, जो कंपनी इंडिया में इनकॉर्पोरेट है, और जो फॉरेन कंपनीज है, जो इंडिविजुअल्स, जो इंडियन इंडिविजुअल्स हैं जिसके पर्सनल डाटा को लेकर इंटरेक्ट करते हैं, राइट। आफ्टर दैट वी हैव ऑब्लिगेशन ऑफ डाटा फिड्यूसरी। पर्सनल डाटा कैन बी प्रोसेस्ड ओनली फॉर द स्पेसिफिक क्लियर एंड लॉफुल पर्पस। एक पर्टिकुलर लॉफुल प्रोसेस के लिए हम लोग डाटा फिड्यूसरी से पर्सनल डाटा को प्रोसेस करते हैं। एडिशनली ऑल डाटा फिड्यूसरीज जो डाटा को असेंबल करते हैं मस्ट अंडरटेक सर्टेन ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी। जितने भी लोग होंगे वो डाटा में अकाउंटेबिलिटी होगा, सच एज इम्प्लीमेंटिंग सिक्योरिटी सेफ गार्ड, जैसे डाटा इनक्रिप्टियन हो गया, वी हैव द पासवर्ड चेंज, वी हैव द डिफरेंट टाइप्स ऑफ यू कैन से सिक्योरिटी फीचर्स आर देयर। ये जो डाटा फिड्यूसरीज है इनके ऊपर ऑब्लिगेशन होगा, दे कैन कंट्रोल अवर ऑल दिस पार्ट, इम्प्लीमेंटिंग सिक्योरिटी सेफ गार्ड, राइट। सो लिसन केयरफुली what we are discussing, instituting grievance redressal mechanism, the grievance redressal mechanism to address complaint of the individual, individual ki jo complaint hai usko redress karne ke liye there is a particular unit, they must go institute mechanism for age verification ya parental consent sensitive when they are processing the sensitive personal data of the children, so they want the approval from the children if the children is minor on that. The rights of the individual, the first part is the seek correction of inaccurate, incomplete or out of date personal data. Ek individual ka jo right hai data case mein, jo apne inaccurate data ko correction karne ka, incomplete, have personal data transferred to any other data fiduciary in certain circumstances, aapke jo personal data hai that can be ट्रांसफर टू अदर फिड्यूसरीज इन सर्टन सर्कमस्टांसिस, कुछ सर्कमस्टांसिस में इस डाटा को आप ट्रांसफर कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट, रेस्ट्रिक्ट कंटिन्यूइंग डिस्क्लोजर ऑफ द पर्सनल डाटा। आपका डाटा अगर डिस्क्लोज हो रहा है अगर, तो आपके पास राइट है, यू कैन रेस्ट्रिक्ट दिस वन बाई फिड्यूसरी
इफ इट इज नो लॉन्गर नेसेसरी और कंसेंट इज विदड्रॉन, अगर आपको लगता है कि इट इज नॉट रिक्वायर्ड योर डाटा टू बी केप्ट बाय दैट फिड्यूशरी, तो आप उस डाटा को कंप्लीटली रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। ग्राउंड्स फॉर प्रोसेसिंग पर्सनल डाटा, पर्सनल डाटा का प्रोसेसिंग पार्ट, द बिल अलाउ द प्रोसेसिंग ऑफ डाटा बाय फिड्यूशरी ओनली इफ कंसेंट इज प्रोवाइडेड बाय द इंडिविजुअल। फिड्यूशरी आपके डाटा को प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ तभी कर सकता है जब इंडिविजुअल इसके लिए ग्रांट करता है, राइट। हाउएवर इन सर्टेन सर्कमस्टेंसेज, कुछ ऐसी कंडीशंस आती है, पर्सनल डाटा कैन बी प्रोसेस्ड विदाउट कंसेंट ऑल्सो व्हेन इफ रिक्वायर्ड बाय द स्टेट फॉर प्रोवाइडिंग बेनिफिट्स टू द इंडिविजुअल। जो आप इंडिविजुअल के बेनिफिट्स के लिए, अगर स्टेट को लगता है, अगर कोई लीगल प्रोसीडिंग्स होती है उसके ऊपर उससे रिलेटेड, या एक मेडिकल इमरजेंसी की सिचुएशन आती है, एग्जाम्पल यू आर रजिस्टर्ड विद द मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, यू आर ए डॉक्टर एंड समबडी दे आर इन द नीड ऑफ द हेल्प, देन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर डाटाबेस योर इन्फॉर्मेशन कैन बी रिवील्ड एंड इट विल गिवन टू दैट वन। तो ये कुछ कंडीशंस हैं, कुछ एग्जेम्पशंस हैं जहां पे, तो ग्राउंड्स फॉर प्रोसेसिंग पर्सनल डाटा, मतलब पर्सनल डाटा प्रोसेस तब होगा जब इंडिविजुअल कंसेंट करता है उसके लिए। कुछ कंडीशंस में पर्सनल डाटा अलग से प्रोसेस भी हो सकता है, देयर आर सर्टेन एग्जेम्पशन ऑन दैट। सेंट्रल गवर्नमेंट कैन एग्जेम्प्ट एनी ऑफ इट एजेंसीज फ्रॉम द प्रोविजन ऑफ द एक्ट। सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी एग्जेम्पशंस के लिए कर सकता है किसी एक्ट में, इन द इंटरेस्ट ऑफ द सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, स्टेट के सिक्योरिटी के लिए, पब्लिक ऑर्डर, सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया। मतलब हुआ कि जो पब्लिक ऑर्डर्स है कंट्री के सॉवरेनिटी के लिए, कंट्री के इंटीग्रिटी के लिए, फ्रेंड रिलेशंस के लिए, तो उसमें डाटा का प्रोसेसिंग के लिए एग्जेम्पशन दिया गया है। एंड फॉर प्रिवेंटिंग इंसाइटमेंट टू द कमीशन ऑफ एनी कॉग्निजेबल ऑफेंस, मींस अरेस्ट विदाउट वारंट वगैरह, इन सबका कंडीशन आएगा इस केस में। किसी भी तरीके इंसाइटमेंट टू द कमीशन ऑफ एनी कॉग्निजेबल ऑफेंस, उस केस में ये एग्जेम्पशन प्रोवाइड किया गया, राइट। एंड इफ द ऑफेंसेज आर देयर, अगर डाटा ब्रीचिंग की केसेज होती है, इफ द ऑफेंसेज आर देयर, देन इन दैट केस व्हाट इज द प्रोविजन एज पर द बिल, प्रोसेसिंग और ट्रांसफरिंग पर्सनल डाटा इन वायोलेशन ऑफ द बिल इज पनिशेबल विद द फाइन ऑफ ₹15 crore, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू बी नोटेड, और 4% ऑफ द एनुअल टर्नओवर ऑफ द फिड्यूशरीज। कंपनी के टोटल एनुअल टर्नओवर का या तो 14% या तो 15 crore, इसमें से जो हायर होगा, दे हैव टू गिव द पेनाल्टी फॉर दैट इफ ए कंपनी प्रोसेस द इंफॉर्मेशन विदाउट द कंसेंट और एनी अदर एग्जेम्पशंस। देन फेलियर टू कंडक्ट ए डाटा ऑडिट इज पनिशेबल विद ए फाइन ऑफ ₹5 crore और 2% ऑफ द एनुअल टर्नओवर ऑफ द फिड्यूशरीज, व्हिच एवर इज हायर। सो देयर आर द टू कंडीशन फॉर द ऑफेंसेज डन बाय द फिड्यूशरीज। पहले केस में अगर वो प्रोसेस किया या डाटा को ट्रांसफर किया किसी भी रूप में, लाइक वी हैव द न्यूज रिगार्डिंग द कैम्ब्रिज एनालिटिका एंड द फेसबुक, इन दैट केस ऑल्सो, तो इन सारे केसेज में देयर आर द टू प्रोविजन एज पर द डाटा सिक्योरिटी इज देयर। पहले केस में प्रोसेसिंग और ट्रांसफरिंग द पर्सनल डाटा इन वायोलेशन ऑफ द बिल, बिल के प्रोविजन को वायोलेट करते हुए इज पनिशेबल विद द फाइन ऑफ 15 crore या 4% ऑफ एनुअल टर्नओवर, राइट। सो आई एम मूविंग फर्दर। तो पूरी तरह अगर आप देखो तो पर्सनल डाटा बिल में देर आर फ्यू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर देयर। पहला पॉइंट, डाटा आर इंपॉर्टेंट, वी हैव टू फर्निश द इंफॉर्मेशन एज पर द रिक्वायरमेंट। ये इंफॉर्मेशन जाता है फिड्यूशरीज के पास, फिड्यूशरी से भेजती है प्रोसेसर के पास। गवर्नमेंट इस डाटा को प्रोटेक्ट करने के लिए ये पर्टिकुलर बिल का प्रोविजंस जो है, इसकी एग्जेम्पशंस है, इसका ऑफेंसेज अगर कुछ होता है, ऑल आर कंप्लीटली कवर्ड इन दैट। तो कंप्लीटली द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस पर्टिकुलर बिल इज द डाटा सिक्योरिटी, राइट। सो इंपैक्ट ऑन द ऑर्गेनाइजेशन, अब इससे जो स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन हैं और जो लार्जर ऑर्गेनाइजेशन हैं, व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर बिल ऑन देम। जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है विल हैव ए लॉट टू डू, दे हैव टू रीस्ट्रक्चर देयर टेक्निकल इंफ्रास्ट्रक्चर, टेक्निकल इकोसिस्टम पूरी तरह चेंज करना होगा उन्हें,
to modify business processes. At the core, they need to place limits on data collection, data feeding, data synchronization, or few data mining, right? All are the some related, you can say, processes of that. Processing data ko store karne ke liye, and there are lots of this technical know-how is required for that. To company ki jo major revenue jo jayegi, that should be ideally spent for that one. Second thing, technical security safeguard, including de-identification, preventing an individual identity to be inadvertently revealed. Encryption needs to be built in, higher software processes are there, ye sare cheez iske andar aane chahiye. Larger organization mein kya hoga? Depending on the volume, there are the huge volume of data we have. There are lots of the mainframe computers and different types of produce computers. They are already working on that. Like jaise social media companies ho gaya, users above have a defined threshold will have additional responsibilities. So this include conducting data by protection impact assessment, right? Company kya karti hai, to impact ko assess karti hai for a specific task defined by the regulators. Time to time they are doing the security audits and appointing a data protection officers. A complete wing, they are taking care of all this part. Additionally, social media platform would be required to enable users to voluntarily verify their account, right? Similar to the blue tick on the Twitter or different part. So data security ke liye large companies, large social media companies, jahan data accumulation jyada hota hai, in that case the company has to work for that, right? Moving further. Now, what are the advantage or merits of this particular bill? So all personal data, jaise jo trait ko identify karti hai, jo attributes ko karta hai, ya ek person ka identity ko identify karti hai, chahe online ya in the offline version, shall require the explicit and informed consent of the individual. Bill ke provision mein maximum time, repeat word hai, consent is required for the individual. We need a disclaimer also, we need a complete process for the consent of the individual. Such data can be collected or subjected to any form of analysis, right? Next part. So first case mein jitne bhi personal data hai, that should be given by the individual obviously, and individual has to give the consent on this. Second part, section 6 of the bill provides that any data collected should only be the extent necessary for the processing of such personal data. Jo bhi data provide kiya jayega ek particular extent ke liye. Section 7 mandates that a notice be given to the person data is being collected. Matlab ye notice milega. This should put a huge spoke on the thrive on processing and monetizing data collected. We already have discussed ki we have the lots of revenues are there. Data localization will help law enforcement access data for the investigation and enforcement. Jo data ko hum log ek particular channel mein localize karenge agar, to isse law ka enforcement jo hoga legal parlance mein, legal formats mein, ek particular areas mein hum log data ko localize karke, we can access the data and we can get the information on this one. As of now, much of the cross border data transfer, main concern kya hai, data theft is there. Or main point of and main objective of this bill to protect that one is governed by the individual bilateral mutual legal assistance treaties. We have lots of the treaties between the countries, right? Mutual legal assistance treaties means a process that almost all stakeholders agree, sab log agree ho jaye, is a very daunting task, very cumbersome for that. In addition, proponents highlight security against foreign attack, surveillance. Koi apne data ko share nahi karna chahta hai. There are lots of the data breaching is also there. Foreign attack is there. Arcaning notions of data sovereignty is also the part. ठीक है? कुछ domestic born technology companies है, which share most of their data exclusively in India. They support localization. Data should be local. It could not be sent abroad for the processing. Paytm has consistently supported localization. Reliance with Jio and Facebook deal recently, we heard about that, has strongly argued that data regulation for privacy
and security will have it without localization, calling upon models in China and Russia. We have the example they have cited out. Many economic stakeholders, they have the interest in that one. Localization will also increase the ability of the Indian government to tax internet giant. We have different types of taxation in different country, GAFA or similar one. तो वो ऐसे जो भी इंटरनेट जायंट्स हैं, इंटरनेट कंपनीज हैं, गवर्नमेंट उससे रेवेन्यू ले सकती है. सम इकोनॉमिक स्टेक होल्डर्स आर ऑल्सो व्यू ऑन दैट वन. तो डाटा सिक्योरिटीज के लिए द डिसएडवांटेज एंड कंसर्न्स मेरिट्स वी हैव यस डाटा सिक्योरिटीज देयर वी नीड दैट पर्टिकुलर लोकलाइजेशन. अपॉइंटमेंट ऑफ द मेंबर्स ऑफ द डाटा प्रोसेसिंग अथॉरिटी विल नॉट बी मेड थ्रू एन इंडिपेंडेंट बॉडी बट बाई हैंडफुल ऑफ पीपल. द मेजर कंसर्न जी जो अपॉइंटमेंट होता है मेंबर्स का, इट इज बाय ए ग्रुप ऑफ द पीपल आर देयर, मोस्टली ब्यूरोक्रेट सिलेक्टेड बाय द गवर्नमेंट. सो द पायरेसी और यू कैन से द प्रोसेस ऑफ कंप्लीटली अपॉइंटमेंट वे इज नॉट प्रॉपर एज जस्टिफाइड सम बाय सम ऑफ द कंसर्न और सम ऑफ द रिपोर्ट. सिविल सोसाइटी ग्रुप हैव क्रिटिसाइज्ड ओपन एंडेड एक्सेप्शन गिवेन टू द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट को जो ओपन एंडेड एक्सेप्शन मिलता है उसको लेकर विल अलाउिंग फॉर सर्विलेंस. दूसरा क्या है, देयर इज द ब्लैंकेट पावर ऑफ एग्जेम्पशन फ्रॉम ऑल प्रोविजंस ऑफ द लॉ. लॉ के अंदर जितने भी पार्ट्स हैं, इंक्लूडिंग एक्सेस ऑफ पर्सनल डाटा विदाउट कंसेंट, दे आर गिविंग द इन्फॉर्मेशन, साइटिंग नेशनल सिक्योरिटी, इन्वेस्टिगेशन को लेकर सारा चीज आता है जो एक हम लोग गवर्नमेंट एजेंसी के रूप में वी आर मूविंग फॉर. ए न्यू वॉच डॉग विदाउट टीथ विथ नो फंक्शनल एटम ऑटोनॉमी. सो डाटा माइनिंग को लेकर जब भी हम बात करते हैं डाटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में, वी हैव द नेम बी एन श्री कृष्णा, जिन्होंने इससे पहले के डाटा प्रोटेक्शन बिल को, डाटा प्रोटेक्शन ड्राफ्ट को उन्होंने बेसिकली आइडेंटिफाई करके इसको पूरी तरह ड्राफ्ट किया. हु हेडेड द कमिटी दैट फॉर्मुलेटेड द ओरिजिनल ड्राफ्ट ऑफ द बिल has reportedly called it a piece of legislation that could turn India into a Orwellian state, जहां सब कुछ disordered phase में होती है, right? So B.N. Sri Krishna और B.N. Sri Krishna से related अभी recent एक news भी आया था आरोग्य सेतु app को लेकर. So they are very much concerned regarding this app and the privacy of the data of the individual who registered this one. Technology company like Facebook and Google and their industry bodies, those with significant ties with the U.S. ऑल्सो वी हैव द हैवी बैकलैश इन दैट. मॉनिटरिंग करते हैं अगर हम लोग, बहुत सारे केस में ऐसा मिलता है कि दे आर सेलिंग द इन्फॉर्मेशन फॉर डिफरेंट रीजन्स. मेनी आर कंसर्न विद द फ्रैक्चर्ड इंटरनेट, जहां पे प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी विल लीड टू द कंट्रीज. तो ग्लोबलाइजेशन को लेकर वी हैव द कंसर्न्स ऑन दैट. सो कॉम्पिटेटिव इंटरनेट मार्केट प्लेस में जहां कॉस्ट एंड स्पीड डिटरमिन द इन्फॉर्मेशन फ्लो रैदर देन nationalistic borders, in sab dono mein we can have same part. So allowing the government to force companies, so what the government will do, government will force the companies to transfer non personal data, raises serious intellectual property concerns also and can still threaten users individual identified. Now we will compare the personal data protection bill 2019 or general data protection regulations. In dono mein differences kya kya. सबसे पहले सिमिलैरिटीज, द एक्सेप्शन गिवन टू द इंडियन बिल और यूरोपियन यूनियन रेगुलेशन, राइट, जनरल डाटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन रिलेटेड टू यूरोपियन यूनियन, दोनों में सिमिलैरिटीज है. दोनों डाटा प्रोसेसिंग को प्रिवेंट करने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए, डिटेक्शन और प्रोसिक्यूशन ऑफ द क्रिमिनल ऑफेंसेज, इन सारे चीज को लेकर. बोथ ऑल्सो डिस्कस अबाउट द पब्लिक सिक्योरिटी, डिफेंस और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को लेकर. इंडियन Data Protection Bill and European Union Protection Regulation, both are talking regarding prevention को लेकर, investigation को लेकर, detection को लेकर और prosecutions को लेकर. While GDPR state that the regulation does not apply to issues of protection of fundamental rights या freedom to the free flow of personal data, जहां पे data का free flow होता है. Such activities concerning national security, so this regulation does not apply to the processing of personal data by member state. So in the both the part, personal data mein ya fundamental right mein, this cannot be applied for that. Consent, yes, both the bill talks regarding this one. PDP bill and the GDPR
all are founded upon the concept of consent. In other words, data processing should be allowed when the individual allow it. We already have discussed that consent is required. Individual rights, dono case ki mein, both have similar right given to the individual, including the right to correction. The right to data portability, jahan hum log data ko transfer karte hain another entities mein. And the right to be forgotten, the right to erase the disclosure of your data. Jo data aapne feed kiya hua hai, usko erase karne ka jo process hai. But the right to object to profiling is in the GDPR, jo hum log profile ko object karne ka PDP mein hochi nahi hai. Aur similarities mein agar hum baat kare to data fiduciaries ko lekar, European Data Protection Board have some similar duties such as dispute resolution, code of conduct. दोनों केसेस में वी हैव दिस पर्टिकुलर अथॉरिटीज जो रिडेशनल कमिटी के रूप में फॉर्म करता है. डाटा का ब्रीचिंग होती है, वी हैव द कंसर्न रिगार्डिंग दिस वन, देन वी कैन अपील टू दैट पर्टिकुलर एरिया. जाट देयर डिफरेंसेस बिटवीन दिस टू. डाटा ट्रांसफर अब्रॉड को लेकर मेन कंसर्न है. वन सिग्निफिकेंट डिफरेंस इज द फ्रेमवर्क बिल्ट अराउंड डिसाइडिंग वेदर और नॉट डाटा कैन लीव द कंट्री. कंट्री जो डाटा एक्युमुलेशन होगी कंट्री से बाहर, both give a government authority. दोनों केस में it is the final authority of the government to decide कि data का transfer किसी और country में हो सकता है या नहीं हो सकता है. It can occur or not. और अगर होगा तो in what circumstances. But the GDPR more clearly lays out the parameters of the decision. There are certain parameters on which particular decision can be made. Next thing, the adequacy decision इज मेड बेस्ड ऑन द कंट्रीज रूल ऑफ लॉ, जो पर्टिकुलर कंट्रीज से रिलेटेड जो लॉ गवर्न करती है अथॉरिटीज, एंड डिफरेंट इंटरनेशनल कमिटमेंट्स. द ट्रांसफर कैन बी मेड विदाउट द डिसीजन, राइट. वेल इंडियन लॉ से दैट अथॉरिटी हैज टू हैव द अप्रूवल ऑफ द ट्रांसफर. जो अथॉरिटी होगा दे कैन अप्रूव द ट्रांसफर ऑफ एनी सेंसिटिव पर्सनल डाटा अब्रॉड विदाउट स्पेसिफाइंग डिटेल्स अबाउट द अदर कंट्रीज एडेक्वेसी उसके बारे में. जबकि GDPR के अंदर वी हैव डायरेक्टली एड्रेसेज द पर्सनल हार्म फ्रॉम ऑटोमेटेड डिसीजन मेकिंग. ऑटोमेटेड डिसीजन मेकिंग में जो भी कंसर्न है GDPR कैन डू फॉर दैट. जो फॉल करता है इंडियन प्रोसेस में PDP विल रिक्वायर्स एन असेसमेंट इन केस ऑफ लार्ज स्केल प्रोफाइलिंग. डज नॉट गिव द सिटीजन द राइट टू ऑब्जेक्ट टू प्रोफाइलिंग, जो कि यूरोपियन यूनियन वाले बिल में GDPR में वी हैव दैट थिंग. So, whenever we are comparing, तो दो तीन चीज बहुत ही कॉमन है, जो कि कंसेंट ऑफ द इंडिविजुअल एंड द प्रोटेक्शन ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द इंडिविजुअल. दोनों चीज उसी रूप से इंपॉर्टेंट है, राइट. सो इन इंडियन कंटेक्स्ट वी हैव सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट. वी ऑल आर अवेयर अबाउट द फेमस केस पोट्टास्वामी जजमेंट अबाउट द राइट टू प्राइवेसी 2017. और उस जजमेंट के थ्रू इट इज द कंसेंट ऑफ द इंडिविजुअल और राइट टू प्राइवेसी ही वो एक आप कह सकते हो कि दे फॉर्म ए पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म, जिसे बीएन श्री कृष्णा ने एक पर्टिकुलर ड्राफ्ट प्रिपेयर किया और फिर डाटा प्रोटेक्शन बिल पूरी तरह लेजिस्लेशन में आई. दैट राइट टू प्राइवेसी अंडर आर्टिकल 21 इज ए फंडामेंटल राइट नेसेसरी टू प्रोटेक्ट पर्सनल डाटा एज एसेंशियल फैसेट ऑफ इंफॉर्मेशनल प्राइवेसी. वेयर इज द ग्रोथ ऑफ द डिजिटल इकोनॉमी इज ऑल्सो एसेंशियल टू ओपन न्यू विस्टाज ऑफ सोशल इकोनॉमिक ग्रोथ. इट इज रिक्वायर्ड जो भी इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन का डाटा माइनिंग या जो भी जरूरत है उसके लिए वी कैन मूव दैट. सो द गवर्नमेंट पॉलिसी ऑन डाटा प्रोटेक्शन मस्ट नॉट डिटर फ्रेमिंग एनी पॉलिसी फॉर द ग्रोथ ऑफ द डिजिटल इकोनॉमी टू द एक्सटेंट दैट इट डज नॉट इम्पिंज ऑन द पर्सनल डाटा प्राइवेसी. मतलब कंप्लीट प्रोसेस में वट वी हैव डिस्कस्ड जस्ट इन ए बर्ड्स आई व्यू. पहले हमने बात किया डाटा के इंपॉर्टेंस को लेकर, सिग्निफिकेंस ऑफ डाटा को लेकर कि व्हाई डाटा आर इंपॉर्टेंट, व्हाट इज डाटा इज ऑल अबाउट, एंड देयर आर डिफरेंट टर्म्स रिलेटेड विद दैट वन, राइट. सो दिस टर्म्स आर इंपॉर्टेंट क्योंकि पूरा डाटा प्रोटेक्शन बिल वर्क करता है इस पर्टिकुलर टर्म्स के ऊपर. तो सबसे पहले आपको इस टर्म्स के बारे में पूरी तरह क्लैरिटी चाहिए, राइट. सो आई सजेस्ट एंड रिक्वेस्ट दैट यू रीड ऑल द इंपॉर्टेंट यू कैन से इंफॉर्मेशन. आई विल अपलोड ऑन द पोर्टल. उसके बाद वी हैव डिस्कस्ड रिगार्डिंग द की प्रोविजन ऑफ द बिल.
इस पर्टिकुलर बिल के अंदर जो प्रोविजंस है डाटा प्रोटेक्शन के ऊपर, कंसेंट ऑफ द इंडिविजुअल, डाटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी जो डाटा को प्रोसेस करता करेगा, उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से जो कंसर्न है इसके अंदर, ऑल आर कंप्लीटली व्यूज ऑन दिस, राइट। सो पूरी तरह से वी हैव टू डिस्कस रिगार्डिंग पर्टिकुलर बिल द पैसेज, और यू कैन से कॉम्प्रिहेंसिव बेस्ड पार्ट। दे विल आस्क यू द क्वेश्चन रिगार्डिंग बी एन कृष्णा कमिटी, दे विल आस्क यू द क्वेश्चन अबाउट द व्हाट इज डाटा फिड्यूशरी ऑन दैट, ऐसे वाले क्वेश्चन इससे रिलेटेड हो सकते हैं, राइट। सो जस्ट रिवाइज, रीड फर्स्ट ऑल द इंफॉर्मेशन देयर, आपके जीके वाले बुक में भी ये कवर्ड है, आप उस जगह से भी पढ़ो, आप यू जस्ट गैदर द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस। इन केस ऑफ एनी यू कैन से डिसकनेक्ट, यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, यू जस्ट कॉल मी, यू मैसेज मी ऑल्सो, यू मेल मी ऑल्सो, राइट। सो ऑल द इंफॉर्मेशन आर देयर। सिम्बायसिस आई ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस क्लास दैट फॉर सिम्बायसिस द करेंट अफेयर्स क्वेश्चन आर वेरी इंपॉर्टेंट, स्ट्रेट फॉरवर्ड करेंट अफेयर्स, कॉन्स्टिट्यूशन, लीगल रिलेटेड क्वेश्चन आर देयर, और स्टैटिक जीके से रिलेटेड क्वेश्चन, जो इन्फॉर्मेशन जो पोर्टल्स पे अवेलेबल इन्फॉर्मेशन है, दैट इज सफिशियंट फॉर द सिम्बायसिस। सो जस्ट रीड अबाउट दैट, रिवाइज केयरफुली, सारे क्वेश्चन को अपडेट करो, राइट। थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट।